बड़ी सीटियां के माई माचा या गई आप सोफा पर ही सो गए से कशा कूड़ा कूड़ा यार चो की नींद ऐसी सो जा अठीन थोड़ी सी तू हो जा अपना भी मो जसू चुप सो जा सो बजे बनी मैं तो आके कौन सी चंदी है तू ये करते थी तो आपने नींद को नहीं आई बनी रूपली ए बाली भेजा करे तू तो देख फूक मार ये बड़ी मेरी तो आंख ही को लाई कैसी फूक मारूं तो भाई तो आंखें में नींद बड़ी ही बनी तो फूक फाक फूक रहा है सुन सो अब मत कर जे सो जा मन तो नींद आवे बड़ी ही बनी के ब्रो क्यों अच्छी तो डांट और रुक रहा थोड़ा सो गए थे क्या बात कर दो शुरू कर सकते खराटा पर सुनो मुझे सोफे के नीचे पड़ जाएगी इन लेती मैं पड़ गई बड़ी दिन में उठे मैं पड़ जाऊंगी तन्ने पड़ पिन सरकार ए बड़ी है गोरा पड़ गई ए मैं क्यों माचो गाल दे जो पर स्वान दी पड़ गई नीचे सुन नीचे बेटा टुली फटे जी को ऊपर पड़ूंगी यहां करके ना बड़ी कोनी पूरी रात ही ए मेरी आंख ही गोमी चाटा में कौन बड़ी तू घुर घुर करे फूकने वाली मारे ये वाली मैं गयो कोई माचड़ो गा दे जा पर पट्टी दी में तो लागी बड़ी ए सराम आप पर ही सोवे अब तो क्यों जाने देख रही तो हाथ को नहीं क्यों अधे 4 बजे उठ जा भाग पट्टे खड़ी हो आएगी अधे आएगी ठीक 4 बजे चालन दे जना दिन में टाबर में बेटा साइड में और के तो सो नहीं तो दिन में तो जब जाओ बजे सुबह फिर टाबर तो जारी पट्टी जा रात तो पूरी यहाँ छमी काटी इधर ही नींद को नहीं मन तो रूपली तन तो आई मन तो को नहीं आई बड़ी तू हमारी फूक जारी मारे फुर फुर